अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या आपको मालूम है कि आप जमाई क्यों लेते हैं? क्या जानवर चरिंद परिंद कुत्ता बिल्ली सब जमाई लेते हैं? हाँ, सब जमाई लेते हैं। मगर क्यों लेते हैं? दरअसल पहले जो माना जाता था वो ये माना जाता था कि हमें ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ जाती है, तो इसीलिए हम जमाई लेते हैं। मगर ये कब की बात डिबंक हो गई। असल में हम जमाई इसलिए लेते हैं कि हमारे बॉडी और ब्रेन का टेम्परेचर कम हो सके। गाइस, जब हम जमाई लेते हैं तो हीट जो कि वेसल्स में होती है वो डिसिपेट होती है, बाहर निकलती है। यानी जो खून जो ब्लड उस ब्लड वेसल्स में रन कर रहा होता है वो कूल डाउन होता हुआ ब्रेन की तरफ जाता है, तो इसीलिए हमारा बॉडी का टेम्परेचर ठंडा हो जाता है।